आज हम बनाने जा रहे हैं वेज नरगिसी कोफ्ते। ये वेज और नॉनवेज दोनों तरीके से बनाई जाती है, पर आज हम बनाएंगे वेज नरगिसी कोफ्ते। वेज नरगिसी कोफ्ते किसी खास मौके पर या फेस्टिवल में भी बनाकर तैयार की जा सकती है। ये एक बहुत ही रिच ग्रेवी के साथ बनकर तैयार होती है। ये देखने में जितनी सुंदर लग रही है उतनी खाने में भी इसका स्वाद बहुत ही लाजवाब हमें मिलता है। आज हम बहुत ही आसान तरीके से इस सब्जी को बनाकर तैयार कर रहे हैं। वेज नरगिसी कोफ्ते बनाने के लिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें ताकि कोई भी स्टेप आपसे मिस ना हो और आपकी सब्जी बहुत ही परफेक्ट बनकर तैयार हो। तो चलिए आज हम वेज नरगिसी कोफ्ते बनाकर तैयार करते हैं और इसे एंजॉय करते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ मैंने ले लिया है 250 ग्राम पनीर। बिल्कुल फ्रेश पनीर का ही हम यहाँ इस्तेमाल करेंगे। अब इस पनीर को लेकर हम इसे क्रश करते हैं। हाथ से भी आप इसे क्रश कर सकते हैं, पर उससे वो टेक्सचर हमें नहीं मिलेगा, तो हम इसे ग्राइंडर की सहायता से मिक्सी में डालकर आप इसे तैयार कर सकते हैं। इसके छोटे छोटे पीस कर मिक्सी में डाल दें और इसे एक बार मिक्सी को चला लें ताकि जो हम टेक्सचर चाह रहे हैं पनीर का वो हमें यहाँ मिलकर तैयार हो जाता है। अब थोड़ी देर मिक्सी को चलाने के बाद ये देखिए परफेक्टली हमें वो टेक्सचर मिल गया है यहाँ पनीर का। इसी टेक्सचर के साथ आज हम वेज नरगिसी कोफ्ते बनाकर तैयार करेंगे। अब इसके आगे का स्टेप हम फॉलो कर लेते हैं। यहाँ 250 ग्राम मैंने पनीर लिया है। इसमें से थोड़ा सा पनीर हम साइड में निकाल देते हैं आगे के प्रोसेस के लिए। आप मुझे सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं। अब ये थोड़ा पनीर लेने के बाद हम इसमें कुछ और चीज़ों को ऐड कर लेते हैं। यहाँ थोड़ा सा ऐड करेंगे नमक। स्वाद के अनुसार आप यहाँ नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ी सी इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर। यहाँ लेते हैं थोड़े से काजू, 4 से 5 काजू है जिन्हें मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। उसके बाद इस पनीर में इसे ऐड कर दिया है। थोड़ी सी ले लेते हैं किशमिश। इसे भी मैंने कुछ बारीक टुकड़ों में काट कर तैयार कर लिया है। साबुत किसी भी ड्राई फ्रूट को हमें यहाँ नहीं लेना है। इन सारे ड्राई फ्रूट को हमें काट कर ही यहाँ इस्तेमाल करना है। अब इन सारे मसालों और ड्राई फ्रूट्स के साथ इस पनीर को अच्छे से मैश कर लेते हैं। आप मसाले अपने पसंद के अनुसार यहाँ एडजस्ट कर सकते हैं। नरगिसी कोफ्ते बहुत ही शानदार बनकर तैयार होते हैं और ये बहुत ही रिच सब्जी मानी जाती है। अब यहाँ जिस स्टेज पर हमने सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है, इसकी छोटी छोटी बॉल्स बनाकर हम तैयार कर लेते हैं। इसे बनाने में थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है, लेकिन जब आप अगर एक बार इस सब्जी को बनाते हैं तो ये बहुत ही स्वाद बनकर तैयार होती है। ये देखिए इस तरीके से एक बॉल मैंने यहाँ बनाकर तैयार कर ली है। इसी तरीके से सारी बॉल को हम बिल्कुल हल्के हाथों से प्रिपेयर कर लेते हैं। ये बिल्कुल रिच प्रोटीन डाइट हम मान सकते हैं इसे, क्योंकि हमने यहाँ पनीर का भरपूर इस्तेमाल किया है। ये देखिए पूरी तरह से हमारी बॉल्स बनकर तैयार हैं। अब इसे हम एक साइड में रख देते हैं और आगे का प्रोसेस फॉलो कर लेते हैं। जो हमने पहले पनीर को ग्रेट करके रखा हुआ था उसमें हम डाल लेते हैं कॉर्नफ्लोर। यहाँ मैंने 4 चम्मच कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल किया है। आप जब तक इसकी अच्छी बाइंडिंग नहीं आए, कई बार होता है कि हम पनीर लेते हैं उसमें हल्का पानी अगर रह गया हो तो बाइंडिंग में थोड़ी दिक्कत आती है। अगर आपसे अच्छे से ये बाइंड नहीं हो रहा तो आप यहाँ पर कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा कर सकते हैं। जिस तरीके से हम रोटी का आटा लगाते हैं उसी तरीके से हमें एक डो बनाकर यहाँ तैयार करना है। यहाँ देखिए मेरे पनीर में बिल्कुल भी नमी नहीं थी, तो इसका परफेक्ट डो बनकर तैयार हो चुका है। अब इस पनीर को हम 2 पार्ट में कर लेते हैं ताकि हमें आगे का प्रोसेस करने में आसानी रहे। इस तरीके से हम इसे एक सिलेंड्रिकल शेप दे देते हैं। अब यहाँ जो हमने पनीर लिया है उसे छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड कर लेते हैं। जो हमने दूसरा टुकड़ा रखा हुआ था पनीर का उसकी भी हम छोटी छोटी बॉल्स बनाकर तैयार कर लेते हैं। बहुत से लोग नरगिसी कोफ्ते नॉनवेज भी बनाते हैं, पर कई लोग होते हैं जो वेज हैं। आज हम यहाँ वेज जो लोग हैं या वेज नरगिसी कोफ्ते बना रहे हैं। ये बहुत ही शानदार सब्जी बनकर तैयार होती है। इस तरीके से हमने जो एक बॉल ली थी पनीर की उसे कटोरी का शेप देते हुए हम इसे थोड़ा सा फैला लेते हैं। आप इस तरीके से इसे एकदम हल्के हाथों से फैलाएं ताकि हम जो बॉल इसके अंदर प्लेस करने वाले हैं उसके लिए यहाँ हमें परफेक्ट जगह मिल जाए इस पनीर की कटोरी में। अब जिस स्टेज पर हमने इसे अच्छे से फैला लिया है, अब इस तरीके से हल्के हाथों से रोल करते हुए हमें इस बॉल को इसके अंदर पूरे अच्छे से फिट कर देना है।
हल्के हाथों से देखिए इस तरीके से आप फोल्ड करते हुए इसे लेकर आएँ और जो हमने यहाँ बॉल यहाँ पर प्लेस की है वो बिल्कुल इसके अंदर एडजस्ट हो जाएगी। अब इस तरीके से हम इसे हल्के हाथों से घुमाते हुए इसे एक सिलेंड्रिकल शेप दे देते हैं, क्योंकि जो हम बनाना चाह रहे हैं नरगिसी कोफ्ते उसके लिए इस तरह की शेप देना बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल हल्के हाथों से आप इसे शेप दें, ये बिल्कुल बहुत इजी है बनाना। देखिए परफेक्टली अपनी ये जो हम सिलेंड्रिकल शेप देना चाह रहे थे वो पूरी परफेक्ट हमारा सिलेंड्रिकल शेप इसमें आ चुका है, बिल्कुल परफेक्ट। ये देखिए अपना एक पनीर की हमने बॉल डालकर इस तरीके से शेप कर तैयार कर लिया है। इसी तरीके से जितनी हमने यहाँ पर पनीर की बॉल्स ली थी उसको इसके अंदर प्लेस करते जाएंगे बिल्कुल हल्के हाथों से। आप एक बार इस वेज नरगिसी कोफ्ते को बनाकर ज़रूर ट्राई करें, बार बार आप इसे बनाना चाहेंगे। ये देखिए पूरी तरीके से हमने यहाँ पर इन बॉल्स को तैयार कर लिया है। अब ले लेते हैं मैदा। तकरीबन 4 चम्मच मैंने यहाँ मैदे का इस्तेमाल किया है। इसमें अपनी आवश्यकता के अनुसार हम नमक ऐड कर लेते हैं। ये फ्रेश काली मिर्च कूट कर हम यहाँ इसमें ऐड कर लेंगे। यहाँ काली मिर्च डालने की वजह से जो हम फ्लेवर चाह रहे हैं वो बहुत ही अच्छा आ जाता है सब्जी में। अब नमक और काली मिर्च ऐड करने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा कर हम पानी ऐड करेंगे। मैदे में पानी कभी भी आप एक साथ ऐड ना करें, थोड़ा थोड़ा करते हुए हम यहाँ पानी ऐड करेंगे ताकि हमें ये पता चल सके कि जो हम कोफ्ते बनाने जा रहे हैं उसके लिए हमें जिस तरह की स्लरी चाहिए उस तरह की बनकर तैयार कर लेते हैं इसे। यहाँ थोड़ा थोड़ा पानी मैं ऐड कर रही हूँ और उसके बाद ये एक मैदे का पतला घोल बनाकर तैयार करेंगे ताकि इस मैदे में जो भी लम्स हैं वो सारे निकल जाएं। ये देखिए परफेक्ट अपनी स्लरी बनकर तैयार हो चुकी है, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। अब आगे के स्टेप के लिए हम ले लेते हैं, यहाँ मैंने सोयाबीन की बड़ियाँ ली हैं। उन सोयाबीन की बड़ियों को आप ले लें और मिक्सी में इसे बिल्कुल बारीक पीस कर तैयार कर लें। कोटिंग के लिए हम इस सोयाबीन की बड़ियों को पीस कर तैयार किया है। तो आप इन सोयाबीन की जो सोया चंक्स आते हैं उन्हें आप ले लें और इन्हें मिक्सी की सहायता से बिल्कुल बारीक पीस कर तैयार कर लें। अब यहाँ जो हमने बॉल्स बनाकर तैयार की थी उसको इस स्लरी में हम डिप कर लेते हैं। स्लरी में डिप करने के बाद किसी फोक की सहायता से आप इसे निकाल लें, क्योंकि जो हमने यहाँ पनीर तैयार किया है वो बहुत ही सॉफ्ट होता है, तो इसे बिल्कुल हल्के हाथों से ही हमें उठाकर दूसरी प्लेट में डालना है। यहाँ सोयाबीन की बड़ी का जो हमने चूरा लिया था उसमें अच्छे से इसे कोट कर लेते हैं, क्योंकि पनीर बहुत सॉफ्ट होता है इसलिए हम इसे डबल कोट करने वाले हैं आज। ये देखिए परफेक्टली यहाँ मैंने इस सोयाबीन की बड़ी का जो बुरादा बनाया था उसके साथ इसे अच्छे से हमने कोट कर लिया है। अब सेकंड कोट करने के लिए अगेन उसी स्लरी में मैंने इसे डाल दिया है और अब इस पर एक बार अच्छे से स्लरी को लगा लेते हैं। अब फोक की सहायता से वापस जो एक्स्ट्रा यहाँ मैदा था वो निकल जाएगा इसी बाउल में। अब वापसी उसी चूरे में हम इसे अच्छे से दोबारा से कोट कर लेते हैं। ये एक बहुत ही रिच सब्जी मानी जाती है और यकीनन ये बहुत ही शानदार देखने में और खाने में इसका स्वाद बहुत ज़्यादा हमें मिलता है। इस तरीके से इसे इस सोयाबीन की बड़ी के चूरे के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। बिल्कुल अच्छे से हमें कोट कर लेना है इसे बिल्कुल हल्के हाथों से। ये परफेक्टली अपना कोट हो चुकी है अपनी बॉल्स। इसी तरीके से जितनी भी बॉल्स थी उनको हम तैयार कर लेंगे। अब आगे के लिए हम ले लेते हैं 2 टमाटर, 1 प्याज और 1 मिर्च। यहाँ मैंने थोड़े से खरबूजे के बीज लिए हैं और काजू यहाँ मैंने ले लिए। इसे थोड़ी देर के लिए पानी में भिगाकर छोड़ दिया था। जब तक आप ये प्रोसेस करें तब तक इनको भिगाकर छोड़ दें। आधे घंटे के लिए आप इसे छोड़ सकते हैं। ये आधा घंटा जब हमने इस काजू को भिगाकर छोड़ दिया उसके बाद हम मिक्सी के जार में इसे डाल लेते हैं और बिल्कुल बारीक इसका पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। अब आगे के प्रोसेस के लिए हम ले लेते हैं तेल। तेल आप जो भी इस्तेमाल करते हैं वो यहाँ ले लें। सरसों का तेल ना लें आप, बाकी जो आप फॉर्चून या कोई भी तेल इस्तेमाल करते हैं उस तेल को आप यहाँ ले लें। और आप ध्यान ये रखें कि जिस स्टेज पर आपने यहाँ पर इन बॉल्स को डालना है आपका जो तेल है वो मीडियम हाई होना चाहिए। जब भी हम इन बॉल्स को तल कर तैयार करते हैं तो हाई फ्लेम पर ही हमें यहाँ तैयार करना है, क्योंकि जो पनीर की बॉल्स हैं उन्हें पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता। ये इस तरीके से ब्राउन हो जानी चाहिए। इसे मीडियम हाई फ्लेम पर ही तैयार करना है, नहीं तो अक्सर क्या होता है कि ये पनीर की बॉल्स फट जाती हैं। अगर आपने परफेक्ट टेम्परेचर पर इसे नहीं डाला तो ये बॉल्स अपनी फट सकती हैं। इसके लिए आपको मीडियम हाई ही फ्लेम रखनी पड़ेगी। अगर ऐसा नहीं किया तो कई लोगों को प्रॉब्लम आती है कि उनकी बॉल्स फट जाती है। तो आप फ्लेम का विशेष ख्याल रखें और हाई फ्लेम पर ही इसे इन बॉल्स को इस तेल में डालें।
थोड़ी देर के लिए इन बॉल्स को इसी तरीके से रहने दें, उसके बाद इसे निकाल लें। ये देखिए कई बार क्या होता है तेल का टेम्परेचर बराबर ना हो तो इस तरीके से जो अपना हम जो कोफ्ते या बॉल्स जो बना रहे हैं वो इस तरीके के टेक्सचर में हमें मिल जाती है। पर नो प्रॉब्लम, घबराने वाली कोई बात नहीं है। आप इसे एक साइड में रख दें, आगे का प्रोसेस करते हैं। इसके लिए यहाँ ले लिया है तेल, उसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा जीरा, एक टुकड़ा ले लेते हैं दालचीनी का, थोड़ी सी काली मिर्च यहाँ ऐड करेंगे, 2 लौंग का इस्तेमाल यहाँ कर लेते हैं। अब 3 से 4 आप यहाँ इलायची डाल दें। अगर बड़ी इलायची है तो आप उसके दाने निकाल कर भी यहाँ डाल सकते हैं। मेरे पास छोटी वाली इलायची थी तो मैंने 3 इलायची का यहाँ इस्तेमाल किया है। और जो हमने प्याज और टमाटर की जो ग्रेवी तैयार की थी उसको इसमें ऐड कर देते हैं। अब जब तक ग्रेवी पक रही है तब तक हम आगे के लिए इसमें नमक ऐड कर देते हैं। थोड़ी सी ऐड करते हैं लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर। अब इन्हें डालकर अच्छे से मसालों को इस ग्रेवी के साथ हम पकाकर तैयार कर लेते हैं। इस तरीके से इस मसालों को डालने के बाद आप ग्रेवी को हिलाते हुए पकाकर तैयार कर लें। यहाँ थोड़ा सा इसमें ऐड कर देते हैं बटर। आप चाहें तो बटर ऐड करें, अगर आप बटर पसंद ना करते हो तो आप स्किप कर सकते हैं, पर इस सब्जी में बटर का बहुत ही अच्छा स्वाद आ जाता है। आप थोड़ा सा बटर यहाँ इस्तेमाल करें और बटर डालने के बाद फिर हम इसे और पकने देते हैं इस ग्रेवी को, क्योंकि अभी तक हमारी ग्रेवी ने तेल नहीं छोड़ा है। तो तेल छोड़ने तक इस ग्रेवी को पकाकर हम तैयार करेंगे। आपको और किस तरीके की पनीर की सब्ज़ी पसंद आती है ये मुझे कमेंट्स कर ज़रूर बताएं। आपके कमेंट्स मुझे बड़ा ही मोटिवेट फील करवाते हैं। अब इसमें डाल लेते हैं जो हमने काजू और खरबूजे के बीज डालकर जो पेस्ट बनाकर तैयार किया था, उस पेस्ट को हम यहाँ इसमें ऐड कर लेते हैं। पेस्ट को डालने के बाद फिर हम अगेन इसे बिल्कुल अच्छे से पकाकर तैयार कर लेंगे। जिस मिक्सी में हमने काजू के पेस्ट को पीस कर तैयार किया था उस मिक्सी में थोड़ा सा पानी डालकर बिल्कुल हिलाकर उस पेस्ट को और इसमें ऐड कर लिया है मैंने। इसे थोड़ा सा और पकाकर हम तैयार कर लेंगे ताकि ये जो इसमें तेल था वो रिलीज़ कर दे, उसके बाद ही हम आगे का प्रोसेस करेंगे। अब यहाँ ऐड कर लेते हैं कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ी सी डालेंगे इसमें कसूरी मेथी, इससे इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। कश्मीरी लाल मिर्च हम इसलिए यहाँ पर डाल रहे हैं ताकि अपनी जो ग्रेवी है वो तीखी ना हो और जो कलर हम चाह रहे हैं आज इस सब्जी का वो हमें मिल जाए। कश्मीरी लाल मिर्च से इसका कलर बहुत शानदार हमें मिल जाएगा। अब इस कसूरी मेथी और कश्मीरी लाल मिर्च को डालने के बाद ये देखिए अपनी ग्रेवी से बिल्कुल तेल अलग होने को तैयार है। आपको यहाँ और ज़्यादा ख्याल रखने की ज़रूरत नहीं है, बस आप फ्लेम का ध्यान रखें। जिस वक्त आप तल रहे हो उस वक्त गैस की फ्लेम का ज़रूर ध्यान रखें ताकि आपके कोफ्ते फटे नहीं। और जो आपने पहले पनीर तैयार किया हुआ था उस पनीर को अच्छे से मैश कर लें। बस ये 2 ही टिप्स यहाँ पर आपको फॉलो करनी है, इससे ज़्यादा इस सब्ज़ी में आपको ध्यान रखने वाली कोई बात नहीं है। अब यहाँ देखिए पूरी तरीके से तेल रिलीज़ हो चुका है सब्ज़ी से। देखने में ये ग्रेवी बहुत ही रिच लग रही है हमें। अब देखिए इस ग्रेवी ने तेल को छोड़ दिया है, पूरी तरीके से ग्रेवी से बाहर आ चुका है। बस अपनी सब्जी पूरी तरीके से बनकर तैयार है। अब इसमें थोड़ा ऐड कर देते हैं धनिया, थोड़ी सी फ्रेश मलाई यहाँ मैंने ऐड की है। जो हमारे घर में जो दूध होता है उसके ऊपर जो मलाई आ जाती है उसी मलाई को आप यहाँ ले लें और अच्छे से इसे फेंट लें और उसके बाद इस सब्जी में इसे ऐड कर दें। अगर आप चाहें तो मार्केट से भी फ्रेश मलाई लाकर उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, पर चूंकि हम घर में ही सब कुछ बनाकर तैयार करना चाहते हैं तो उसके लिए जो दूध हम लेते हैं उसकी फ्रेश मलाई का ही यहाँ इस्तेमाल कर लेना है। इससे इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा मिल जाता है हमें। इसकी खुशबू भी बहुत ज़्यादा अच्छी मिल रही है हमें अभी जो हमने ग्रेवी तैयार की है। थोड़ी सी ये ग्रेवी मुझे ऐसा लग रहा है गाढ़ी है, क्योंकि हम आगे जो इसमें कोफ्ते ऐड करेंगे उसके बाद ये और ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी, तो उतनी गाढ़ी सब्जी हमें नहीं चाहिए। उसके लिए थोड़ा सा यहाँ पानी ऐड कर देते हैं।
और पानी ऐड करने के बाद थोड़ी देर के लिए हम इसे और पकाकर तैयार कर लेंगे। अब अपनी ग्रेवी पूरी तरह से पककर तैयार है और जो हमने पहले कोफ्ते बनाए थे उसे हम कट कर देख लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट शानदार अपने कोफ्ते बनकर तैयार हुए हैं आज यहाँ पर। अब इसी तरीके से हम सारे कोफ्तों को काट कर यहाँ पर तैयार कर लेते हैं। ये जो आज हमने यहाँ पर सब्जी बनाई है तकरीबन 4 से 5 लोगों के लिए ये सब्जी पर्याप्त है। जब भी आप इसे सर्व करना चाहें तो इस तरीके से पहले बोल में ग्रेवी को डाल दें, उसके बाद ही इन कोफ्तों को यहाँ पर प्लेस करें और तुरंत गर्मा गर्म ही अपने गेस्ट को सर्व करें। आप अच्छे से यहाँ पर एक ग्रेवी हमने डाल ली है एक बोल में, उसके बाद इन कोफ्तों को यहाँ पर प्लेस कर देते हैं। आज ये वेज नरगिसी कोफ्ते बनकर पूरी तरह से तैयार हैं। आप एक बार इस वेज नरगिसी कोफ्ते को बनाकर ज़रूर तैयार करें और आपकी सब्ज़ी कैसी बनी ये मुझे कमेंट कर ज़रूर बताएं। और किस तरीके की आप पनीर की सब्ज़ी खाना पसंद करते हैं ये भी आप मुझे कमेंट कर ज़रूर बताएं। अब इन सारे कोफ्तों को यहाँ पर हम ग्रेवी में प्लेस कर लेते हैं। देखने में तो ये बहुत ही शानदार लग रही है और टेस्ट वाइज भी ये बहुत ही अच्छी बनकर तैयार हुई है। यहाँ पर गार्निश कर लिया है मैंने हरे धनिए के साथ इसे। अब आप इस वेज नरगिसी कोफ्ते को बनाएं और इन्जॉय करें और आपकी सब्ज़ी कैसी बनी ये मुझे कमेंट कर ज़रूर बताएं। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें और यहाँ पर आप क्लिक कर और भी नई नई रेसिपीज़ देख सकते हैं।